क्रिकेट बोन तो बचपन से ही है, हाँ बट ना मेरे को कुछ टाइम से मेरे ख्याल होली से के कुछ, समय से हाँ होली के समय से कुछ लोड उठाने की वजह से ना हाँ पेन बहुत बढ़ गया था वहाँ पे, और ऐसा डकार पॉइंट अटक लेने गई पे थी, डकार अटक गई थी, उसके लिए उसका ईसीजी भी हो गया और वो एंडोस्कोपी क्या बोलते हैं, सब कुछ हुआ था सब कुछ हो बेसिकली, गया। और बट सब कुछ उसके नॉर्मल वजह था। से यहाँ पे चेस्ट पेन चालू हो गया ओके। जी, मतलब गैस ट्रैप होने की वजह से भी हो सकता है या कुछ वेट उठाने की वजह से हो गया रहेगा। डॉक्टर्स ने क्या बताया था? कुछ भी नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है। सब, बट अभी लास्ट में जब ऑर्थोपेडिक को दिखाया ना, हाँ तो इसका तो कुछ सोल्यूशन नहीं है, बोले पेन होता रहेगा, वो पेन बेयर करना पड़ेगा बस बोले। और बोले वो अब नहीं बढ़ेगा, बोले क्योंकि हाइट और एज की रुक गई है तो वो भी रुक जाएगा, हाइट रुक गई, आपकी हेल्थ रुक गई है हाँ तो वो भी रुक जाएगा। और इतने में सर 15-20 दिन पहले वो मैं नीचे बैठी थी, वैसे खड़ा था, ऐसा देखी ना, यहाँ आने के पहले मेरी कितनी स्मेल बढ़ गई हाँ एकदम, मैंने यहाँ आने के पहले बहुत ज्यादा थी, अभी तो नॉर्मल आ गई। अभी तो सर लाइक वो कायरोप्रैक्टिक के बाद में स्वेलिंग यहाँ पे क्या हो गया था ना, ऐसी स्वेलिंग बन रही थी, क्लियर दिखती थी शर्ट शर्ट की तो बाहर अब तो वो एकदम खत्म ही होगी स्वेलिंग। से। बहुत फर्क पड़ा सर, थैंक यू सो मच।